ready for the Malia Kakachul, yeah. I got these biscuits, right? ये है black bourbon hide and seek Hide and seek biscuits. नहीं है. They have written somewhere hide and seek. You know, I can read it. अच्छा क्या है? You know, sorry, I was holding it not right. So this is hide and seek bourbon black biscuit. Hide and seek नहीं है. Baby, HID hide and SEEK is what? Hide and seek. Now tell me. So this biscuit is very very rich in coca. Coca? Coca, very very rich in coca. मतलब काफी सारी कोक पड़ी है इसमें. कोको बीन्स पड़ी हुई हैं, राइट? और ये मेरे को कितने का पड़ा था ये बिस्किट? ये 100 रुपीज़ का पैक है एंड आई डोंट नो हाउ मेनी पैकेट इट हैज़, राइट? सो एनीवे यू नो वी विल ओपन एंड फाइंड इट आउट. तो खोलें बोलूँ अब? अब इसको हम लोग खोलने वाले हैं. अच्छा, इसको अनबॉक्स कर रही है अभी. Really? Yep. कैसी स्मेल है इसकी? वो पीछे नाइशा ने मेरी साइकिल धो दी आज, जो कि नहीं धोनी थी. एंड शी एंडेड अप वॉशिंग इट्स चेन एज वेल, जो कि मेरे को दोबारा से ऑयलिंग करनी पड़ेगी. तो गोल्ड की ब्रिक्स होती हैं वैसे है. ये देखो, इट हैज़ 3 bricks, right? So I can open mine. This is my packet. Okay? So this is your packet. This is my packet. that is yours. So this is mine. और ये नाइशा की मम्मा का. कैसा होगा? देखने में तो बहुत सुंदर लग रहा है. ब्लैक बर्बन चोको. मेरे पास है ना ब्लैक बर्बन केंटकी विस्की भी. यू डोंट इवन नो हाउ टू ओपन? अंदर से भी. या आई कैन नॉट हेल्प यू मोर देन दिस. Look it. देखो कितने सारे बिस्किट्स हैं नाइशा इसमें. Look, I like them. I can eat the cream. So these are the biscuits. Wow. ये है बिस्किट. Bourbon biscuit, you know. I like everything that is related to bourbon. I really love it. This is my Right. favorite biscuit, guys. You know it. Yes. गोलू bourbon नहीं वाले. Yesterday only we had that. Not you. I had that. I must say they are very very yummy and dark. Yep. नाइट ने तो डार्क कपड़े पहने हुए हैं. और जब Black है. अंदर से ये पिंक है. हाँ, और जो हम बिस्किट खा रहे हैं that is also black. You can see it here. This is black bourbon. Special edition pack, you know. मज़ा ही आ गया नाइशा. How was the biscuit, नाइशा? That was so yummy that देखो हमने कितने सारे खा लिए हैं ऑलरेडी. तो बर्बन बिस्किट में 3 बड़े बड़े वो निकले bars. 3 big bars निकली. And I really like these bars, you know. So हर एक बार के अंदर ऐसे ऐसे पैकिंग में बिस्किट निकले, जो कि मैंने और नाइशा ने खाए और हमको बहुत ही ज़्यादा Yummy लगे. चलो गुल्लू बाय करते हैं. Bye guys. और मैं मासी मौसू को और सबको ले आना. मेरे बर्थडे पर और मैं सोफिया बनूंगी. ओके, याद रखना. तेरा बर्थडे वीडियो का बर्थडे कब आ रहा है नेक्स्ट? बहुत दूर है. कितना दूर है? कितना दूर है? बहुत दूर है. कचूलिया. सो गाइज, हमने अनबॉक्सिंग कर दी गन्नू के ऑटो की और बिस्किट्स की. तो गाइस, मैं पापा से नाराज हूँ और मैं दोनों बिस्किट पापा से ले लूंगी. मम्मी और चाची बाकी घर पर खा लेंगे और पापा नहीं लेंगे. ओके गोगू, लुक इन द फ्रंट, यू नो. कैन यू सी? तो हमने अनबॉक्सिंग कर दी. अनबॉक्सिंग करते करते मैं और नाइशा लड़ पड़े हैं. सो एंडिंग इसको करनी पड़ रही है. मालिया का कचालिया है इसका नाम. होल 2, राइट? तो ओके गाइस, बाय बाय, सी यू, टेक केयर एंड वी विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. ओके.